डियर स्टूडेंट्स, व्यूअर्स, फ्रेंड्स, ऑल ऑफ यू, आप लोग कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूँ, दुआ करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज हमें वोवेल ओ स्टार्ट करना है, साउंड ऑफ वोवेल ओ। नाउ वी हैव टू स्टार्ट द चैप्टर ऑफ वोवेल नंबर 4, साउंड ऑफ वोवेल ओ। देखिए, वोवेल ओ का जो साउंड होता है ना हमारा, वो ओ थोड़ा इस तरीके से ओ साउंड ऊपर की तरफ जाता है हमारा। देखिए ये लिखा, शॉर्ट साउंड। लॉन्ग साउंड भी इसका होता है, आगे और क्लिप हम आपको बताएंगे। आज हम पढ़ेंगे शॉर्ट साउंड के बारे में। नाउ लुक एट बोर्ड। देखिए ओ एन, ऑन, ओ और ये ना, ओ ना इसके अंदर आया, ऑन, इस तरीके से। ओ एफ, ऑफ, ओ डबल एफ, ये भी ऑफ। मीनिंग का फर्क है। ये ऑफ आता है काकी के में, ये ऑफ आता है जैसे कि स्कूल ऑफ है, छुट्टी है आज, उसके लिए भी आता है हमारा। ठीक है। ओ एक्स, ऑक्स, ओ एक्स, ऑक्स। बी ओ एक्स यानी कि बा, ये ओ जो है बी में गया, बा हो गया, एक्स, ओ एक्स, ऑक्स होता है बाया, बॉक्स। देखिए हमने हिंदी में लिखा, ये बा आकरंडा आधा का सा, ये मात्रा आपकी, ये देखिए ये क्या है हमारा, बॉक्स। इस तरीके से एफ फा, ओ एक्स, फॉक्स। हमने कॉन्सोनेंट चेंज कर दिया, एक्स का टी लगा दिया, एफ का पी लगा दिया, पा, तो क्या हो गया हमारा ये पी ओ टी, पॉट। इस तरीके से एल ओ टी, ला ओटा, लॉट। एच यानी क्या, हा, ओ टा, तो क्या हो गया ये, यस, हॉट। इस तरीके से ये कॉन्सोनेंट चेंज करते रहेंगे हम, तो हमारा जो वर्ड से न्यू वर्ड्स हमारे इसमें बनते रहेंगे। जैसे हमने लिखा यहाँ पे डी यानी कि डा, ओ जी, तो क्या हमारा क्या हो गया वर्ड ये, यस, डॉग। हमने लिखा एल, एल ला, ओ जी लॉग, ओ जी ऑग है, ऑग, ये ला में आया, लॉग, लॉग। इस तरह हमारे साउंड्स के आगे बनेंगे, बहुत सारे वर्ड बन जाएंगे हमारे। जैसे कि डी, डा, ओ डबल एल, क्या हो गया हमारा, डॉल, ये डॉल। ठीक है। जैसे कि आर ओ डबल एल, ये हमारा रोल हो गया, रोल, रोल, रोल। इस तरीके से वर्ड है हमारे, जैसे कि आर, रा, ओ टी, तो क्या होगा हमारा ये, रॉट, रॉट। ला, एल ओ टी, लॉट। कभी कभार ऐसा भी होता है कि हमारे जैसे कि शुरू में ये दो कॉन्सोनेंट हो गए हमारे, एस एच, शाह, ओ टी, हमारा क्या हो गया ये, शॉर्ट। ये शॉर्ट हो गया, एस एच शाह, ओ टी और शॉर्ट, क्या हो गया, शॉर्ट। वर्ड हमारे बनते रहेंगे। पी लगाया, पा, पी ओ पी, पॉप, एच ओ पी, हॉप। इस तरीके से कभी कभार लास्ट में दो कॉन्सोनेंट होगा हमारे, बी ओ डबल एस, क्या होगा ये, यस, बॉस, बॉस। बी ओ बो डबल एस, बॉस। ये ओ जो है वोवेल, ये अपना साउंड किससे देगा, बी में, तो बो, बॉस। बी हटाया, एल लगाया, ला, यस, क्या हो गया, लॉस। इस तरीके से हमने यहाँ पे दो कॉन्स्टेंट कर दिए, सी और आर, ओ डबल एस। जैसे ये रॉस है, तो क्या हो गया, सी को क्या पढ़ेंगे, का, हल्का छोटी ई, क्योंकि दो कॉन्स्टेंट आ गया, क्रॉस। सी को का पढ़ते हैं, सी को सा पढ़ते हैं। ये आपको वोवेल्स के बाद इंशाल्लाह बताएंगे हम आपको इसकी क्या पहचान है। तो क्या हो गया हमारा वर्ड ये, यस, क्रॉस। क्या हो गया, क्रॉस। इस तरीके से हमने एफ एल ओ सी के यानी कि ला, ओ सी के, क्या हो गया, लॉक। जैसे हम इसको हटा दें, ये वर्ड क्या लिखा हुआ है, यस, लॉक, लॉक। ओ सी के, ऑक, ला में आया, लॉ, लॉक। इसमें हमने रा लगाया, आर, रॉक। इसमें फा लगाया, देखिए इसी से बना वर्ड, यस, फ्रॉक, फ्रॉक। ये इस तरीके से फ्रॉक। अगर हमने यहाँ पे लिखा था वर्ड क्लॉक, सी लगाया, का, ये क्लॉक। इस तरीके से आधा का, ला करना, फिर ये का, और ये इसकी मात्रा क्या हो गया, ये क्लॉक, क्लॉक। ये जो हमारा साउंड है, ये पूरा छोटा ओ नहीं है, वो नेक्स्ट क्लिप में आपको बताएंगे, वो साउंड अलग होता है इसका ओ का। तो क्या होगा ये, क्लॉक। इस तरीके से बी लगा दिया हमने, बा, यस, क्या हो गया ये, ब्लॉक। ये इस तरीके से ब्लॉक, ये हमारा वर्ड जो बना। अब हमने मा लगाया, एम ओ सी के, ओ सी के, ऑक, माँ में आया, मॉक, क्या हो गया, मॉक। और हम वर्ड बना सकते हैं, जैसे पी लिखा, पी ओ एन डी, यस, पॉन्ड, क्या होगा, पॉन्ड। जैसे लिखा बी, बा, ओ एन डी,
बॉन्ड, जेम्स बॉन्ड। तो ये ओ का साउंड है हमारा, ओ का साउंड, ठीक है। आई थिंक आपके समझ में आ गया होगा। हमारा मकसद यही है कि छोटी क्लिप में ज़्यादा से ज़्यादा आपको हम नॉलेज दें। अभी हमारा जो फोकस है साउंड्स के ऊपर है, और जब से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इंशाल्लाह हम आपको नेक्स्ट क्लिप में बताएंगे। नाउ इट हैज़ बीन क्लियर्ड। अब बहुत जल्दी आपसे नेक्स्ट क्लिप में मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप हमारी वीडियोस के साथ बने रहें, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, सब्सक्राइब करें एंड वीडियोस को शेयर करें। डू नॉट फॉरगेट टू प्रेस बेल आइकन। थैंक यू।